Hey students, here I am with my next lecture. In this lecture, as I told you earlier, I'll be doing line by line explanation of the poem. I attached the half of the text of the poem, so you all just open up your books in front of you and follow the lines which I am going to explain. So coming to the lines of the first stanza. So first stanza is like this. Now we will count to 12 and we will all keep still. For once on the face of the earth, let's not speak in any language. Let's stop for 1 second and not move our arms so much. This is the first stanza of the poem. So what does it mean? The poet asks everybody to count up to 12 in their mind. Okay, the number 12 represents the hour of the day or the month of the year. So, the poet here requests everyone to count in 12 in their own mind. Mind mein count karne bole hain, 1 se 12 tak. Okay, and to stop for a while. And we have to count till 12 and then we have to stop for a while. Okay. Maybe this 12 referred by the poet is the 12 hours in the clock or the 12 months in a year, as I told you. Okay. So, he wants all of us to be calm and still. Okay. He wants that hum log chup rahe, calm rahe and still rahe. Jis position mein khare hain, jahan khare hain, wahin pe hum log khare rahein ya kuch bhi na kare, koi bhi kaam na kare. Okay. People across the countries have to unite together so they shall not speak their own language as language create barriers. Obviously, language jo hai wo badha banta hai, isiliye better rahega aise moment mein, aise situation mein hum log ko chup rehna hoga. Okay, that language create barriers, rather they shall keep quiet and speak the language of silence. That's mean they all have to maintain silence. Okay, so he wants everyone to stop and calm down. The poet wants everyone to stop and calm down. The poet urges everyone not to speak in any kind of language. Okay, we have to just keep our mouth shut. We have to be calm and quiet. As we all know that there are different languages spoken in different parts of the earth. Okay, bahut sara languages hain hamare earth mein. जो बहुत सारे जगह का बहुत सारा लैंग्वेजेस हैं, बहुत अलग अलग लैंग्वेज है, रीजनल कुछ लैंग्वेजेस हैं. ओके, एंड विच समटाइम्स बिकम्स अ बैरियर इन आवर वे फॉर पीस. और ये जो लैंग्वेज है वो कभी कभी बैरियर बन जाता है, बाधा बन जाता है पीस के रास्ते में, शांति बनाने के लिए. जो एक रास्ता हम लोग को अपनाना होता है, हम लोग जो रास्ता अपनाते हैं शांति बनाने के लिए, चाहे वो हमारे सराउंडिंग में हो, चाहे वो हमारे कंट्री में हो, उस रास्ते में लैंग्वेज जो है एक बाधा बन जाता है. सो ही आस्क पीपल नॉट टू स्पीक. ओके, सो पोइट क्या बोलते हैं कि हम लोग को कुछ टाइम के लिए, कुछ देर के लिए हम लोग को चुप रहना होगा. This will bring unity among all the humans on the earth. Okay, ये जो है वे हमारे ह्यूमन में हमारे जो लोग हैं, हमारे जो सराउंडिंग है उसमें एक यूनिटी लाएगा. So the poet tells us that in this way we can promote unity, brotherhood and peace among ourselves and across the borders or the countries. Okay, इस तरीके से हम लोग एक पीस है, यूनिटी और एक ब्रदरहुड हम लोग मेंटेन कर सकते हैं. पीस मीन्स शांति, यूनिटी मीन्स एकता एंड ब्रदरहुड मीन्स भाईचारा. ओके, मेंटेन कर सकते हैं चाहे हमारे बॉर्डर्स में हो, चाहे कोई भी हमारे कंट्रीज़ में हो, जो कि जहाँ अर्थ में जितने भी कंट्रीज़ प्रेजेंट हैं, इस वर्ल्ड में जितने भी कंट्रीज़ प्रेजेंट हैं, हम लोग हर कंट्रीज़ के साथ एक यूनिटी बनाए रख सकते हैं. और वो यूनिटी कैसा होगा, एक ह्यूमैनिटी लेवल में होगा. ओके, For at least one moment, no one shall move his arms either to signal or to fight.
और आर्ग्यू विथ ईच अदर. और इसीलिए हम लोग को जो पोजीशन में हम लोग खड़े हैं, हम लोग को ऐसे पोजीशन में खड़े रहना है, हम लोग को अपना आर्म्स जो है अपना हाथ का यूज़ नहीं करना है, और किसी भी कॉन्टेक्स्ट में यूज़ नहीं करना है, बिकॉज चाहे वो वॉर के लिए हो चाहे वो कोई काम के लिए हो, हम लोग को अपना हैंड्स का अपने आर्म्स का यूज़ नहीं करना. यहाँ पे आर्म्स का मतलब वेपन्स भी बताया गया है. ओके, आर्म्स ऑल्सो द मीनिंग ऑफ इज द मीनिंग टू वेपन. ओके, सो ही आस्क पीपल नॉट टू स्पीक. नो नॉट ओनली दिस, ही ऑल्सो वॉन्ट अस टू स्टॉप मूविंग आर आर्म्स. ओके, एज आई टोल्ड यू कि वो जो चाहते हैं पोइट क्या चाहते हैं, हम लोग अपना हाथ को भी हैंड को भी मूव ना करें. ओके, बाई यूजिंग द वर्ड आर्म्स ही मीन्स द वेपन्स. ओके, द मीनिंग ऑफ द हियर आर्म्स इज हैविंग टू मीनिंग्स. ओके, आर्म्स हियर फर्स्ट मीनिंग इज द हैंड. ओके, आर्म्स एंड सेकेंड मीनिंग इज द वेपन. ओके, ही मीन्स वेपन विच आर यूज बाई डिफरेंट कंट्रीज टू रेज ए वॉर अगेंस्ट ईच अदर. सो बेसिकली द पोएट इज डिमांडिंग पीस फ्रॉम ऑल ऑफ अस. सो ये जो पोएट है ये हम लोग से एक शांति की उम्मीद कर रहे हैं, एक यूनिटी की उम्मीद कर रहे हैं, और एक कहीं ना कहीं एक भाईचारे की उम्मीद कर रहे हैं सारे कंट्रीज से. ओके, सारे सिटीजन्स से. ओके, सो नेक्स्ट इज द फर्स्ट स्टैंजा ऑफ द पोएम, द काइंड ऑफ लाइन बाई लाइन एक्सप्लेनेशन ऑफ द फर्स्ट स्टैंजा. सो सेकेंड स्टैंजा इज लाइक दिस, इट वुड बी एन एग्जॉटिक मोमेंट विदाउट रश without engines we would all be together in a sudden strangeness. Fishermen in the cold sea would not harm whales, and the man gathering salt would look at it hurt hands. Okay, so these are the consequences of being quiet. Okay, what will be the consequence ki kya हम लोग जब चुप्पी बनाए रखेंगे, हम लोग जब शांति मेंटेन करेंगे, हम लोग जब कुछ नहीं बोलेंगे, किसी से इंट्रैक्शन नहीं करेंगे, हमारे इंट्रोस्पेक्टिव पीरियड में, इंट्रोस्पेक्शन पीरियड में हमारा क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकता है. ओके, जब हम लोग इंट्रोस्पेक्शन करेंगे, इंट्रोस्पेक्टिव पीरियड में रहेंगे, तब हमारा क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकता है कि चुप भी मेंटेन करने का, शांति बनाए रखने का हमारे सराउंडिंग्स में, ये पोएट इस स्टैंजा में हमें क्लियर करते हैं. ओके, सो द पोएट सेज दैट इट वुड बी अ रियल सिचुएशन व्हेन देयर विल बी नो इंजन्स वर्किंग. हियर ही वांट्स टू से दैट इफ एवरीथिंग कम्स टू अ स्टैंड स्टिल इट विल बी अ वेरी डिफरेंट मोमेंट. ओके, so when everything will come to a standstill it will be a rare situation. Why? Because this kind of situation we had never faced in our life before. Okay, this kind of situation we had never seen before our eyes, this kind of situation we had never experienced in our past, because अचानक से हर चीज एक टाइम में, एक मोमेंट के लिए, कुछ मोमेंट में बंद हो जाता है, स्टॉप हो जाता है. लोग जो होते हैं वो काम अपना छोड़ देते हैं, एकदम स्टैंड स्टिल हो जाते हैं, पोजीशन में हो जाते हैं. ऐसा हम लोग कभी देखे नहीं है इसके पहले. तो दिस काइंड ऑफ सिचुएशन वी हैड नेवर एक्सपीरियंस्ड इन आवर पास्ट. सो दैट इज द रीज़न दिस विल बी अ काइंड ऑफ रेयर सिचुएशन, और अ सिचुएशन दैट विल बी टू वियर्ड फॉर अस. ओके, बहुत ही ज़्यादा अजीब होगा. वियर्ड मीन्स अजीब, स्ट्रेंज, वियर्ड. ओके, सो नाउ वी विल बी नाउ no one as if we are giving a kind of example from the past, the people used to be in a rush. Okay, sab logo ko kahin na kahin jaane ki jaldi hoti thi, the people used to be in a rush, but in present situation when everybody is in a introspection period, okay, so no one will be in a rush, there will be no engines running. Okay, so no vehicles will be running, no one will be in rush, no one is going to attend any kind of work, no one is going to attend any kind of seminars, or no one is going to work in the office. So here he wants to say that everything will come to a standstill. The point wants to say that everything ek achanak se band ho jayega, standstill position mein aa jayega. Okay, and everything
when everything will come to a standstill, it will be a very different situation for us. As I told you, it will be a very different situation for us. हम लोग के लिए बहुत ही अलग सिचुएशन होगा, ठीक है. If all the engines like the vehicles and the machine stops, then there will be a sudden strange situation as the world will experience a sudden calmness. Okay, so these are the consequence of being quiet. So the poet is telling, अगर अचानक से if in a sudden situation the vehicle stops or the engine stops running or the machine stops in the factories, okay, the work going on in the factories will also be stopped, okay, the vehicles, people जो है वो लोग घर से नहीं निकलेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है वो व्हीकल्स, कोई भी तरह का व्हीकल्स वो यूज़ नहीं करेंगे, और इसके वजह से व्हीकल्स भी एनी हाउ यूज़ नहीं होगा, वो स्टॉप हो जाएगा व्हीकल्स. तो ये वाला सिचुएशन जो होगा, दिस काइंड ऑफ सिचुएशन वी हैड नेवर सीन ओके बिफोर. सो देयर विल द होल वर्ल्ड विल बी इन अ सडन कामनेस, अचानक से पूरी दुनिया में एक अजीब सा सन्नाटा छा जाएगा. ओके, कामनेस में सन्नाटा. ओके, सो पीपल विल नॉट बी इन अ रश टू अचीव मटेरियलिस्टिक थिंग वन आफ्टर द अनादर. तो पीपल जो है इस टाइम में जी अक्सर हम लोग करते हैं, बिकॉज वी ऑल आर वेरी मटेरियलिस्टिक. ओके, वी ऑल नीड एवरी मटेरियलिस्टिक थिंग्स, मटेरियलिस्टिक नीड्स. Nobody can deny that I am not a materialistic person. Okay, so every person in today's world, everybody needs each and every comforts in their life, and that is the only reason they rush. They rush after the money, they rush for their work, okay, and for that reason, they want to achieve anything possible for them. Okay, whatever possible for them, whatever they can attain in their life, whatever they can achieve in their life, they keep on achieving it. Okay, and that is the only the reason they are in rush. Always they are in rush. So, यहाँ पे poet क्या बोलते हैं कि ये जो rush है, people will not be in rush to achieve materialistic thing one after the another. एक के बाद एक ख़त्म होता है हमारा needs, तो दूसरा आ जाता है, दूसरा आता है तो तीसरा आ जाता है. इस तरीके से हमारा जो needs है, wants है, वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस है जो कभी ख़त्म नहीं होता है. क्योंकि आप लोग जानते होंगे, हम जो लोग होते हैं, द पीपल, वी द पीपल, ओके, वी पीपल आर वेरी ग्रीडी. ओके, चाहे कोई कितना भी बोले दैट हमारे में लालच नहीं है, हमें ग्रीड नहीं है किसी भी चीज़ का, चाहे वो ग्रीड किसी भी चीज़ का हो सके, चाहे वो ग्रीड पैसे का हो सकता है, चाहे वो ग्रीड कंफर्ट का हो सकता है, चाहे वो ग्रीड एजुकेशन का हो सकता है, चाहे वो ग्रीड खाने का हो सके, फूड का हो सके, किसी भी चीज़ का ग्रीड हर किसी ना किसी इंसान में होता है ऐसा. और अक्सर आज के टाइम में ग्रीड सबसे ज़्यादा मनी का है, आज के टाइम में ग्रीड सबसे ज़्यादा सक्सेस का है. आप लोग सब जानते हैं, पैसा है, मनी इज़ द पावर. ओके, सब कोई कहता है यही है. तो ये कहावत है, तो कहीं ना कहीं ये कहावत बन चुका है कि मनी इज़ द पावर. तो सबको इसी चीज़ को अचीव करने के लिए लोग जो है एक रश है, और सबका लाइफ एक क्या हो गया है, विदाउट हैप्पीनेस, विदाउट एनी काइंड ऑफ सेटिस्फैक्शन, ओनली दे आर हैविंग द मनी एंड दे आर ओनली रशिंग. ओके, दे आर ओनली रशिंग, दे आर ओनली इन अ they are only chasing after something, they are only in a line. और ये जो line है, वो line कहाँ वो लगाते हैं, ये जो line है वो line हमेशा ये attain करने में लग जाता है कि हम लोग जो है वो कैसे अपने life में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा उतना हम लोग comforts ला सकेंगे. ओके, एंड दिस रश इज द ओनली रीज़न दैट वी आर लूजिंग आर सेटिस्फैक्शन and we are losing our happiness. Okay, so poet क्या बोलते हैं, ये जो materialistic thing का जो rush है, ये कुछ देर के लिए ख़त्म हो जाएगा, stop हो जाएगा. Okay, the people will not be in rush to achieve materialistic thing. So everyone will be calm, quiet, united with each other in a strange atmosphere. Everyone बहुत ही ज़्यादा शांत रहेंगे और एक साथ रहेंगे और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंज एटमॉस्फेयर में रहेंगे. ओके, फर्दर द पोइट सेज दैट
fisherman will also stop and not harm the whales in the seas. Obviously, when each and every work will come to a stop, when each and every work will not be done. Okay, तभी जो fishing है, fishing जो industry है, fisherman जो है, obvious से बात है, वो fishing नहीं करेंगे. और इसी वजह से कहीं ना कहीं जो हार्म वो whales को करते हैं, जो हार्म्स वो किसी और फिशेस को करते, जो एक्चुअली नॉट ओनली दे, उसको फिशिंग नहीं बोलते, उसको हम लोग हंट बोलते हैं. बिकॉज वेल्स, शार्क्स, ये बहुत ही ज़्यादा, इन लोग बहुत ज़्यादा, व्हाट आई विल से, बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ही बिग साइजेस का फिश होता है. ओके, दे आर इन वेरी बिग इन साइजेस. ओके, यू ऑल नो इट वेरी वेल. ओके, सो ये जो वेल्स हैं, शार्क्स हैं, इन लोग का जो ये जो फिश होता है, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा साइजेस में होता है, बिग साइजेस में होता है, और इन लोग का हंट होता है. और ये जो होता है, नॉट ओनली फॉर फूड होता है, इन लोग के बहुत बहुत सारे यूजेस होते हैं. बिकॉज व्हेल्स में, शार्क्स में बहुत ज़्यादा फैट होता है उन लोग के बॉडीज़ में. और ये जो फैट है, उन लोग का जो मीट होता है, मीट ऑब्वियस है वो फूड इंडस्ट्री में यूज़ होता है. ओके, अगर आप लोग कभी डिस्कवरी में देखे होंगे तो यू माइट नो इट वेरी वेल. कभी देखे, अगर नहीं देखे होंगे तो जस्ट हैव अ लुक. ओके, एंड यू विल गेन सम नॉलेज ऑल्सो. ये जो फूड इंडस्ट्रीज में होता है, जो ये जो जब भी कभी हंटिंग होता है, स्पेशली फॉर एग्जांपल वेल्स का ही लीजिए, वेल्स का जब हंट होता है तो वेल्स का जो मीट होता है, वो मीट को पीपल जो है फॉरेन कंट्रीज में, पीपल कंज्यूम करते हैं. ओके, खाते हैं. लेकिन बाकी जो उसका जो फ्लैश के साथ जो उसका फैट्स होता है, वो फैट्स जो होता है, वो बहुत तरीके का ऑयल्स बनाने में, बहुत तरीके का मेडिसिंस बनाने में, बहुत ये सब में यूज़ होता है. तो ये एक्चुअली क्या होता है, हंटिंग के बाद इसका जो पार्ट्स होता है, चाहे वो एग्जांपल के तौर में अभी जब हम लोग वेल्स दिए हैं, वेल्स का जो पार्ट होता है, वो वेल्स जो होता है उसका मीट बहुत अलग हो जाता है, उसका फैट्स अलग हो जाता है. और ये जो मीट्स उस इंडस्ट्री में चला जाता है जहाँ पे कैन फूड बनता है, फॉरेन कल्चर में जहाँ पे कैन फूड बनता है. ओके, और जो फैट्स जो होता है वो प्रोसेस होता है, प्रोसेस होके बहुत तरीके के ऑयल्स बनता है, मेडिसिंस बनता है. आप लोग जानते होंगे एक कॉड लीवर ऑयल आता है येलो कलर में, वो भी एक फिश का ऑयल, फिश का, ओके, इससे बनता है, फैट से बनता है, ऑयल से बनता है. ओके, सो कॉड लीवर ऑयल जो मेडिसिन है, तो वो आपके फिश का एक्सट्रैक्ट से बनता है. तो इस तरीके का बहुत सा हंटिंग जो है वो इस इंट्रोस्पेक्शन पीरियड में रुक जाएगा. और रुकने की वजह से क्या होगा, वेल्स जो है, वेल्स का जो हंटिंग है कुछ टाइम के लिए बंद हो जाएगा. और हंटिंग बंद होने की वजह से उन लोग जो फिशरमैन जो है वो हंट वेल्स को हार्म करते हैं, या कोई भी ऐसे फिशेस को हार्म करते हैं जिनका साइज बहुत ज़्यादा बिग होता है, और नॉट ओनली वो खाने के पर्पस में, कंज्यूम करने के पर्पस में, कंज्यूम करने के अलावा बहुत सारे पर्पस में यूज़ होते हैं, तो वो ये जो है वो अपने एनिमल्स को बोले या फिश को बोले, वो हार्म कुछ टाइम के लिए नहीं होगा. ओके, सो दिस इज द मीनिंग द पोएट हैड कन्वेड टू अस. सो दिस मीन्स दैट द पोएट इज अर्जिंग एवरीवन नॉट टू हार्म द एनिमल्स. सो ये पोएट क्या बोलते हैं हम लोग को, कि हम लोग को एनिमल्स को हार्म नहीं करना है. ये इनडायरेक्टली पोएट बोलते हैं हम लोग को एनिमल्स को हार्म नहीं करना है. नॉट ओनली द फिशेस, वी डोंट हैव अ राइट टू हार्म एनी काइंड ऑफ एनिमल्स. हम लोग अक्सर बहुत ज़्यादा कंजम्पशन में एनिमल्स यूज़ कर लेते हैं, और ये जब इंट्रोस्पेक्शन पीरियड में हम लोग स्टैंड स्टिल रहेंगे, हम लोग कुछ काम नहीं करेंगे, तो ये जो सारा जो इंडस्ट्री वाला काम है, जो फूड इंडस्ट्री का जो काम है, जो कि वेल्स हंट होता है, और भी कोई भी बहुत सारा एनिमल्स हंट होके जाता है, अलग अलग उसका बॉडी पार्ट्स अलग अलग तरीके से यूज़ होता है, तो ये सारा जो हंटिंग प्रोसेस है, जो उसका जो फूड प्रोसेस है, ये सब कुछ कुछ देर के लिए बंद हो जाएगा. और जब भी बंद होगा तो एनिमल्स जो है, फिशेस जो है, उनका हार्म जो हम लोग करते हैं वो कम हो जाएगा. ओके, तो उन लोग का पॉपुलेशन में थोड़ा बहुत बढ़ोतरी हो सकता है, थोड़ा बहुत इंक्रीज हो सकता है. ओके, This means that poet is urging everyone not to harm the animals. Here he gives examples of the whales which are being hunted for the purpose of food and trade. I told you
फूड फूड कंजम्पशन एंड ट्रेड, जैसे उसका ऑयल निकाला जाता है मेडिसिन पर्पस के लिए, ऑयल्स के लिए, कॉस्मेटिक्स के लिए, फॉर एनी अदर रीजंस. ओके, सो ही ऑल्सो वांट्स पीपल टू काम डाउन सो दैट दे कैन ऑल्सो स्टॉप एंड सी वॉट दे हैव अचीव्ड और लॉस्ट. सो इसमें पोइट क्या बोलते हैं, पीपल को काम डाउन होने के लिए, थोड़ा शांति से ऑब्जर्व करने के लिए अपने लाइफ में वो क्या गेन किए हैं और क्या लॉस किए, और कितना पर्सन गेन किए और कितना पर्सन लॉस किए. आप जब ऑब्जर्व कीजिएगा, हम लोग जब ऑब्जर्व करेंगे इतने ही, मतलब बहुत ज़्यादा, जब हम लोग इंट्रोस्पेक्शन पीरियड में रहेंगे, बहुत ज़्यादा गहराई से हम लोग ऑब्जर्व करेंगे, तब हम लोग हर पीपल को यही देखने को मिलेगा कि वो गेन बहुत कम किया है, लॉस बहुत ज़्यादा किया है. ओके, सो नो पर्सन वुड बी हार्मिंग एनी अदर लिविंग बींग्स और ईदर फॉर फूड और टू अर्न हिज लाइवलीहुड. ये हार्मिंग ऑफ द वेल्स और हार्मिंग ऑफ द एनिमल्स और फिशेस, ओके, ये हमको कुछ टाइम के लिए बैन हो जाएगा, कुछ टाइम के लिए स्टॉप हो जाएगा. ओके, सो ही ऑल्सो वॉन्ट्स पीपल टू काम डाउन. काम डाउन होने के बाद हम लोग को ये चीज़ ऑब्जर्व करना है, हम लोग को क्या करना है लाइफ में. वी हैव टू बी वेरी डिटर्मिंड. हम लोग को आगे का प्रोसेस सोचना है कि अब हम लोग कमिंग फ्यूचर कैसे हम लोग जिएंगे, कैसे हम लोग अपने लाइफ को आगे बढ़ाएंगे, हाउ वी विल गेट बैक टू आर नॉर्मल लाइफ. ओके, एंड व्हाट द थिंग्स वी आर गोइंग टू डू इन आवर कमिंग फ्यूचर. ओके, वी हैव टू ऑब्जर्व ऑल दोज थिंग्स एंड वी हैव टू बी वेरी डिटर्मिंड कि हम लोग को क्या करना है एंड क्या क्या नहीं करना है. फॉर दिस ही गिव्स एग्जाम्पल ऑफ अ मैन हु गैदर्स सॉल्ट हुज हैंड्स आर हर्ट. और इसके लिए वो एक एग्जाम्पल देते, और एक एग्जाम्पल देते एक सॉल्ट गैदरर का, जिसका जो हाथ है, हैंड है, वो बहुत ज़्यादा हर्ट हो गया. क्यों हर्ट हो गया? बिकॉज सॉल्ट में जो है उसमें क्या रहता है, केमिकल रहता है. क्या केमिकल रहता है? NaCl. ओके, सो ये जो केमिकल है NaCl, ये केमिकल जब सॉल्ट गैदरर्स सॉल्ट को कलेक्ट करते हैं, वही NaCl जो केमिकल है उसके हाथ को बहुत ज़्यादा डैमेज करता है, बिकॉज उसके बाद सॉल्ट प्रोसेस्ड होता है. हम लोग जो सॉल्ट हम लोग कंज्यूम करते हैं वो प्रोसेस्ड वाला सॉल्ट होता है, उससे किसी को बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं हो सकता है. लेकिन जब सॉल्ट, आप लोग सबको जानते हैं सॉल्ट कैसे बनता है, कि सीज में, सी और रिवर में का जो पानी है वो सॉल्ट को, सॉरी, वो रॉक को घिस घिस के उसका जो वेव्स आता है, रॉक का जो पार्टिकल्स होता है, वो रॉक का पार्टिकल्स को समुंदर के किनारे में लेके आता है, और धीरे धीरे वो जो एक केमिकल प्रोसेस बनता है, और वही रॉक का जो पार्टिकल्स होता है वो फाइन डस्ट बन जाता है वेव को टकराने से, और वही रॉक पार्टिकल्स टूट टूट के वेव के हेल्प से वो समुंदर के किनारे आते हैं, और तभी हम लोग को सॉल्ट मिलता है. लेकिन वो सॉल्ट कंज्यूम करने के लायक नहीं होता है, उसको हम लोग को प्रोसेस करना होता है. जब प्रोसेस करना हो करते हैं तब हम लोग को सॉल्ट मिलता है. ओके, चाहे वो कोई भी सॉल्ट हो. और वो जो NaCl है, NaCl उसका जो केमिकल है वो केमिकल हर्ट करता है, बहुत ही ज़्यादा हर्ट करता है जो सॉल्ट गैदरर्स है, उसके हाथ को बहुत ज़्यादा डैमेज करता है ड्यू टू द केमिकल प्रेजेंट इन इट. ओके, सो हियर ही वॉन्ट्स एवरी वन टू स्टॉप फॉर अ वाइल इन ऑर्डर टू सी एंड फील देयर अचीवमेंट एंड हाउ मच दे हैव लॉस्ट फॉर द सेक ऑफ अटेनिंग सच मटेरियलिस्टिक थिंग. सो यहाँ पे हम लोग को पॉइंट बोलते हैं, आप लोग ऑब्जर्व कीजिए, थोड़ा ठहरिए, ऑब्जर्व कीजिए अच्छे से, इंट्रोस्पेक्ट कीजिए कुछ देर के लिए, और In order to see and feel their achievement, आप लोग जो जो चीज़ आप लोग को लग रहा है आप लोग अचीव किए, जो जो चीज़ हम लोग को लगता है कि दैट वी आर अचीविंग दिस थिंग्स, ओके, दिस काइंड ऑफ थिंग्स, और दिस आर द थिंग्स वी आर अचीविंग, दिस आर द थिंग्स वी हैड ऑलरेडी अटेन. हम लोग क्या क्या चीज़ अटेन किए हैं, क्या क्या चीज़ अचीव किए हैं, हम लोग को उसके बारे में ऑब्जर्व करना है, सोचना है, एंड हाउ मच दे हैव लॉस्ट फॉर द सेक ऑफ अटेनिंग सच मटेरियलिस्टिक थिंग. लेकिन ये सब चीज़ को अटेन और अचीव करने के प्रोसेस में, ये सब चीज़ को अटेन और अचीव करने के दौरान क्या क्या चीज़ हम लोग लॉस किए हैं, क्या क्या चीज़ को हम लोग डैमेज किए हैं, एक बार ऑब्जर्व करने के लिए देखने हो, चाहे वो इनडायरेक्टली हो, चाहे वो डायरेक्टली हो, चाहे वो नेचर को हो, चाहे वो सराउंडिंग को हो, चाहे वो एनिमल्स को हो, चाहे वो फिशेस को हो, चाहे वो खुद को हो, चाहे वो अपने टाइम को हो, चाहे वो अपने हैप्पीनेस को हो, और चाहे वो अपने सेटिस्फैक्शन हो. क्या क्या चीज़
को लॉस किए हैं कुछ चीज़ को अटेन करने के लिए, कुछ चीज़ को अचीव करने के लिए, ये हमें ऑब्जर्व करना है और इसी इंट्रोस्पेक्शन पीरियड में ये हमें सोचना है. ओके, ऑल द पीपल हु वर्क एंडलेसली विद गेट सम टाइम टू लुक एट देर इंजरीज एंड डैमेजेस दे हैव कॉज टू देयर बॉडीज. और इससे क्या होगा, हम जब ये सब चीज़ इंट्रोस्पेक्ट करेंगे, हम लोग इसके साथ ये भी हम लोग ऑब्जर्व करेंगे कुछ कुछ अटेन करने के लिए, कुछ कुछ अचीव करने के लिए हमें क्या क्या नुकसान हम खुद को किए हैं, हम क्या क्या नुकसान अपने लाइफ में किए हैं, हम क्या क्या डैमेज अपने आप को किए हैं. तो डैमेज वी डिड टू आसल, द इंजरीज वी हैड गिवन टू आसल, वी विल ऑल्सो ऑब्जर्व दिस. ओके, एंड वी विल थिंक अबाउट ऑल द इंजरीज, वी विल थिंक अबाउट ऑल द लॉसेस. विच लॉसेस? द लॉसेस वी हैड गॉट, we had got when we are achieving something, when we are going to achieve something, the losses we got, we have to observe that in that introspection period. Okay, this is the second stanza of the poem. So in my next class, in my next lecture, I'll be continuing the line by line explanation of the third and fourth stanza and so on. Okay, till then just revise lines what I have taught you and what I have explained to you all. Okay, and if there is any kind of problem, just go through once or twice, okay, twice thrice, and if you are facing any kind of problem, just write to comment in the comment box. Okay, I will try to solve it out. Okay, those who are facing any kind of problem in any of my lectures, please write it down in the comment box. ओके, एंड आई विल ट्राई टू सॉल्व इट आउट. बट डू वन थिंग, एक चीज़ कीजिएगा, जिस लेक्चर में प्रॉब्लम है उसी लेक्चर के कमेंट बॉक्स में लिखिएगा. ओके, सो दैट आई विल नॉट गेट एनी काइंड ऑफ कन्फ्यूजन. ओके, आई विल नॉट गेट एनी काइंड ऑफ कन्फ्यूजन. सो जिस लेक्चर में आपको प्रॉब्लम है उसी लेक्चर में आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा अगर कोई भी तरह का प्रॉब्लम है. बट डोंट राइट एनी काइंड ऑफ सिली कन्फ्यूजन्स. ओके, so till then revise it, and next class I'll be continuing the next part. Okay, till then goodbye, take care.